ہو ہاں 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 ظلم کے سارے ہنر ہم پہ یوں آزمائے گئے ظلم کے سارے ہنر ہم پہ یوں آزمائے گئے ظلم بھی سہا ہم نے اور ظالم بھی کہلائے گئے ظلم کے سارے ہنر ظلم کے سارے ہنر ہم پہ یوں آزمائے گئے ظلم بھی سہا ہم نے اور ظالم بھی کہلائے گئے بٹ ٹھیک ہے دیکھو آج ہم کچھ ایسا فارمیشن پڑھے جو بہت انٹیگریشن کے اندر مہتوپورن ہے جیسے دیکھو اگر جیسے کوشچن کے اندر ایسا آ جائے ایسا ڈی ایکس اپون ڈی ایکس اپون اے ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی ایسا کچھ فارمیٹ آ جائے ڈی ایکس اپون اے ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی ٹھیک ہے تو اس کو سولو کیسے کریں گے اب اس پر کوشچن کرنے کے پہلے یہ جو جنرل فارمیشن ہے اسے ہم پروف کر لیتے ہیں اور جب ہم پروف کر لیں گے تو اس پر جو کوشچن ہوں گے اس پر جو ڈیپینڈ کوشچن ہوں گے اس کے اوپر جو ڈیپینڈ کوشچن ہوں گے کوشچن ہوں گے جو اس پر ڈیپینڈ وہ آسان ہو جائیں گے وہ سمپلیفیکیشن میں چلے جائیں گے اس لیے ہم تھوڑا سا اس کو سمجھتے ہیں آؤ دیکھو اس کو مجھے نا پرفیکٹ اسکوائر میں بنانا ہے مطلب اس کا کمپلیٹنگ دا اسکوائر بنانا ہے تو ایک طرح سے دیکھا جائے تو ایک کوڈریٹک فارمیشن آ گیا ہے بھائی یہ یاد کرو یہ جو تھا اس سے اپن پرفیکٹ اسکوائر بنا کے ایک ایک وہ نکالتے تھے سولوشن اس کا ایکس اکول ٹو مائنس بی پلس مائنس بی اسکوائر مائنس فور سی اپن ٹو اے مائنس بی پلس مائنس انڈر روٹ بی اسکوائر مائنس فور سی اپن ٹو اے ہے نا کچھ وہ پروف کر کے کمپلیٹنگ دی اسکوائر بنا کے وہی کام یہاں کرنا ہے لگ بھگ اپنے کو دیکھو اس پر ڈیپینڈ جو کوشچن آئیں گے نا ان کو کرنے کا طریقہ کیا ہوگا جو اس کو کروں گا نا جو اس کو میں سولو کروں گا جس میتھڈ سے میں آگے بڑھوں گا اور آنسر تک پہنچوں گا اسی طریقے سے کوشچن کو سولو کرنا ہے دیکھو یہاں پر ایکس اسکوائر ہے نا اس کا کوفیشینٹ ہمیں ون بنانا ہے اس لیے ہم نے اے کو باہر نکال دیا تو ون اپون اے باہر آ گیا ٹھیک ہے دیکھتے کیا ہوا جب اے میں نے کامن لیا تو یہاں پہ ہو جائے گا ایکس اسکوائر پلس بی اپون اے ایکس پلس سی اپون اے اوکے اب دیکھو کمپلیٹنگ دا اسکوائر بنانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے جو بہت سمپل ہے مجھے پتا ہے تم لوگوں کو آتا ہے بٹ ایک بار میرے سے سن لو یہ جو ایکس کا کوفیشینٹ ہے نا یہ جو ایکس کا کوفیشینٹ ہے اس کو ہاف کرتے ہیں اپن اس کو کیا کرتے ہیں اپن اس کو ہاف کرتے ہیں اس کو ہاف کرتے ہیں اور ہاف کر کے اس ہاف کرتے مطلب ٹو سے ڈیوائڈ کرتے اور جو آتا ہے اس کے اسکوائر کو ایڈ کر دیتے اور اسی کے اسکوائر کو سبٹریکٹ کر دیتے مائنس کر دیتے پہلے پلس کرتے پھر مائنس کر دیتے تو دیکھو کیسے جیسے میں نے یہ لکھا ہے ایکس اسکوائر پلس بی اپون اے اور یہ ایکس دیکھو ادھر ایکس کا کوفیشینٹ کتنا ہے بی اپون اے ایکس کا جو کوفیشینٹ ہے وہ بی اپون ہے
इसका हाफ करेंगे मतलब b अपॉन 2a हो गया, ठीक है। अभी तो ये b अपॉन a कोई नंबर होगा, मान लो 3 होगा तो 3 by 2 हो जाएगा, 1 होगा तो 1 by 2 हो जाएगा, 5 होगा तो 5 by 2 हो जाएगा, 4 होगा तो 2 हो जाएगा। हाफ ऐसे करते ना भाई, जिसको भी हाफ करना है उसको 2 से डिवाइड कर दो तो जो भी आएगा वो हाफ हो जाएगा उसका, ठीक है। तो अब क्या किया देखो, प्लस इसको लिखा मैंने b अपॉन 2a, इसके स्क्वायर को मैंने ऐड कर दिया और इसके स्क्वायर को मैंने क्या किया, सबट्रैक्ट कर दिया बैलेंस करने के लिए। और बाकी जो c अपॉन a है जो बचा है, बाकी जो बचा है c अपॉन a वो वैसे लिखा हुआ है, ओके। अब देखो, जब हम क्वेश्चन को आगे बढ़ाएंगे तो ये जो तीन टर्म है, ये जो तीन टर्म है, कौन से तीन टर्म है, एक मिनट मेरा पेन कहाँ गया, हाँ ये जो तीन टर्म है, ये वाले, ये तीन टर्म जो है वो किसी का होल स्क्वायर बन जाएंगे। अभी कैसे पता चले कि वो किसका होल स्क्वायर बनेंगे, ये कैसे पता चलेगा कि ये किसका होल स्क्वायर बनेंगे, ठीक है। कुछ लिख रहे देखो, तो सबसे पहले इसको देखो, ये x है और यहाँ पे साइन देखो कहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर x का जो कोफन है उसका साइन प्लस लगा हुआ है, और इसको लिख दो b अपॉन a, b अपॉन a नहीं b अपॉन 2a, इसका होल स्क्वायर। तो देखो, जब इसका होल स्क्वायर खोलोगे तो x स्क्वायर ये लिखा हुआ है प्लस 2ab, a मतलब x और b मतलब b2a, 2ab मतलब कितना, और 2a मतलब x और b मतलब कितना होगा, 2 से 2 कट गया, इसका मतलब आ गया b अपॉन x, ये देखो b अपॉन x, तो इसका मतलब हो गया कि इन तीन टर्म से होल स्क्वायर बन गया। अब ये बचा हुआ है, तो ये बचा हुआ तो इसको अपन थोड़ा ऐसे लिख देते हैं, c अपॉन a माइनस b स्क्वायर अपॉन 4a स्क्वायर, ओके। ऐसा क्यों लिखा मैंने, देखो ऐसा इसलिए लिखा मैंने, उससे क्वेश्चन आगे बढ़ेगा। देखो ये लिखा 1 अपॉन a, ठीक है, ये लिखा dx डिवाइडेड बाय, ये लिखा है x प्लस b अपॉन 2a का होल स्क्वायर। अब देखो यहां से एक काम करता हूँ, एलसीएम ले लेता हूँ 4a स्क्वायर, तो क्या बचेगा, इसे कट जाएगा तो 4ac माइनस b स्क्वायर, 4ac माइनस b स्क्वायर, ये आ गया अपना, ओके। बस इसके बाद तो जैसे मान लो यहाँ पे कोई नंबर होते थे, इनका कैलकुलेशन हो जाता है यहाँ पे, कैलकुलेशन मतलब 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 कोई भी नंबर होते तो एक नंबर आता, यहाँ पर एक वेरिएबल आता, उसके साथ होल स्क्वायर आता, कुछ भी, फिर अपन कहाँ पहुँच जाते, हम यहाँ पहुँच जाते, यहाँ कहाँ बताओ, ये फार्मूले में पहुँच जाते, कौन से, एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर, ये माइनस वाला है ना, या फिर इसमें पहुँच जाते ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, इन फार्मूले में हम पहुँच जाते, ओके। बट अगर ये ऐसा आ जाए, कैसा, ऐसा अंडर रूट के अंदर ऐसा आ जाए ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, तब भी पूरी सेम मेथड चलेगी, ये सेम, ये रूट लगा दो, ये रूट लगा दो, ये रूट लगा दो, ये रूट लगा दो,
और फिर वो ये जो है ना ये उनके अंदर पहुंच जाएगा। किन के अंदर? इनके अंदर, अंडर रूट के अंदर, एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर ये माइनस ए स्क्वायर, उन फार्मूलों में चला जाएगा। और उसके बाद ये फार्मूले हमें आते हैं, ये भी आता है, दो तीन फार्मूले ही होते हैं, तीन फार्मूले ही होते हैं, दो हो गए कि तीन, तो इन फार्मूलों में चेंज हो जाएगा ये फार्मेशन और फिर उसी फार्मूले को अप्लाई कर देंगे। ये तरीका है। क्वेश्चन अगर ऐसा आए तब भी ये सॉल्यूशन यहाँ पहुँचेगा, और अगर ये रूट में आए तब भी यहाँ पहुँचेगा। बस एक अंतर होगा, जैसे ये 1/a आया ना यहाँ पे, इस क्वेश्चन में 1/√ आएगा, क्योंकि वो रूट से बाहर निकाले ना इसलिए। ओके, तो मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही हो कहीं भी आग, लेकिन आग जलनी चाहिए। आए समझ में? यहां तक मुझे लगता है किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो जल्दी से इसे मिटा के आगे क्वेश्चन को सॉल्व करना चालू करते हैं, उससे ये सब चीजें क्लियर हो जाएगी। ओके, ये ध्यान रखना, ये आएगा हमेशा। ओके, ये मिटा नहीं रहा हूं मैं, देखो मैं बताऊंगा अभी। जैसे मैं एक क्वेश्चन करता हूं उससे ये चीजें बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगी। देखो जैसे एक क्वेश्चन लेता हूं, बहुत आराम से एक क्वेश्चन लेता हूं, उस क्वेश्चन से आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एक्स स्क्वायर प्लस 4x प्लस 8। ओके, अब देखो इसको कैसे करते हैं। क्या बोला था मैंने? मेरा स्टेटमेंट क्या था? कि जो x का कोफिशिएंट है उसको क्या करोगे? उसको हाफ करोगे। तो x का कोफिशिएंट 4 है, 4 है, तो 4 का हाफ कितना होता है? 2 होता है। तो 2 के स्क्वायर को ऐड कर दो, 2 के स्क्वायर को सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस कर दो, और जो 8 लिखा हुआ है वो तो वैसे ही रहेगा, उसका कछु नहीं हुआ था। अब देखो तो ये देखो आगे क्वेश्चन जा रहा है, ये तीन टर्म मिलके किसका होल स्क्वायर बन गए? पहला वाला देखो और बीच का साइन देखो और लास्ट वाला 2 देख लो और इस पूरे का होल स्क्वायर बना लो। ये 100% स्क्वायर बनेगा ही बनेगा ही बनेगा ही बनेगा, इसमें कोई टेंशन मत लेना। ये तीन टर्म होल स्क्वायर बनेगा। यहाँ माइनस होता तो यहाँ माइनस लगा देते, क्योंकि जब a प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन करते हैं तो जो माइनस 2ab और प्लस 2ab वही साइन चेंज होता है, बाकी a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर तो सेम होता है। चाहे तुम बोल दो a प्लस बी का होल स्क्वायर, चाहे तुम बोल दो a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका मतलब प्लस आएगा। अब देखो ये 4 है और ये 8 है, इसका मतलब प्लस का 4 बचेगा। ओके भाई, ये 4 है ना, 2 का स्क्वायर मतलब 4, और ये प्लस 8, इसका मतलब 4 बचा। तो जो 4 है ना 4, उसको मैं लिख देता हूं 2 स्क्वायर। अब आप समझ गए, क्या समझे? ये वाला फार्मूला लगेगा, ये फार्मूला तुम लोग बोलो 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 बोलो, 1/a tan इनवर्स x अपॉन a, लगा दो ये फार्मूला। तो 1/a मतलब 4 नहीं 2 आएगा, a स्क्वायर होता तो a आएगा ना, तो स्क्वायर के अंदर वाला
फिर ये क्या आएगा, टेन इनवर्स एक्स, मतलब ये पूरा आएगा एक्स है ना, एक्स प्लस टू बाय टू, ये प्लस सी, ये हमार आंसर आवत है बाबू, ये हमार आंसर आवत है, या तुम्हारे आंसर भी यही है, आया समझ में? कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक समझ गया। देखो ये वो चीज आ गई, ये जो था ना ये आ गया, और ये पूरा कैलकुलेट करके फोर हो गया है ना। आगे सुनो, अब देखते हो और आगे एक क्वेश्चन हो गया, और एक क्वेश्चन से लगभग 10% चीजें क्लियर हो गई होगी। अब तुम बोलोगे सर आप तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ले लो इस बार, आप बोल लोगे सर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट नहीं था पिछले क्वेश्चन में, तो बहुत सरल हो गया भाई। अभी मैं क्या करता हूँ, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ले लेता हूँ माइनस वन, ये क्वेश्चन ले लिया मैंने, अब बताओ क्या करूँगी इसमें। सबसे पहले मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था कि जो एक्स स्क्वायर है ना उसका कोफिशियंट बाहर ले लो, नहीं लोगे तब भी चलता है, बट उससे क्वेश्चन सिंपल होता है। देखो मैंने टू बाहर लिया तो कितना हो गया, डी एक्स अपॉन ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बाई टू एक्स माइनस वन बाई टू, ओके। अब क्या करें, अब वही करोगे वन बाई टू, वन बाई टू डी एक्स अपॉन ये वाला एक्स स्क्वायर प्लस वन बाई टू एक्स, वन बाई टू का हाफ कितना होता है बताओ, 58 1/2, और 1/4 मतलब 54, इसका मतलब 1/4 का आधा कितना हो गया, 1/2 का आधा कितना हो गया 1/4, उसके स्क्वायर को ऐड किया और 1/4 के स्क्वायर को सबट्रैक्ट किया और माइनस 1/2, है समझ में? अब देखो ये 1/2, ये डी एक्स और ये अपॉन एक दो और तीन, और बीच में लगा साइन प्लस, इसका मतलब होगा एक्स प्लस 1/4 आएगा, 1/2 नहीं आएगा, 1/4 का स्क्वायर, 1/4 का स्क्वायर, ये तीन टर्म। अभी ये क्या है देखो, माइनस का 1/16 और माइनस का 1/2, सॉल्व कर दे उसको तो 16 एलसीएम आया, माइनस वन माइनस कितना होगा, ये 2 8 16 तो कितना हो गया माइनस 9/16, इसका मतलब माइनस का 3/16 मतलब 4 का स्क्वायर। बस अब क्या करोगे, इसमें फार्मूला अप्लाई कर दो, कौन सा वाला फार्मूला बताओ, कौन सा वाला फार्मूला जानते हो तुम, तो इसका मतलब ये हो गया 1/2, ये लिखा था पहले से, अभी फार्मूला क्या होगा 1/2a log x माइनस ए अपॉन एक्स प्लस ए, वन बाई टू, वन बाई टू ए, ए कितना है 3/4, तो 3/4 log
log x minus a मतलब x plus 1 by 4, फिर क्या आएगा, माइनस आएगा 3 by 4 divided by x plus 1 by 4, यहाँ प्लस आएगा 3 by 4। देखो ये 2 4 हो गया, 4 से 4 कट गया, इसका मतलब 1 by 2। अब देखो log के अंदर x, अभी 1 by 4 minus 3 by 4, 1 by 4 minus 3 by 4, तो क्या बचेगा, 1 by 4 minus 3 by 4, 4 LCM आया, ये 1 minus 3, इसका मतलब minus का 2 by 4, तो ये बचा minus का 1 by 2। अच्छा नीचे जोड़ दो इसको, तो कितना हो जाएगा, x plus 4 by 4 मतलब 1 हो गया, ये आ गया। अभी इसको और सिंपल करना है, इसको और सिंपल करना है, तो क्या करोगे, इसको सिंपल कर लेते हैं, कैसे देखो, ये हो जाएगा 1 by 3 log LCM ले लो 2x minus 1, और नीचे कितना हो जाएगा 2 times x plus 1, इसका मतलब ये आंसर आ गया। तो कोई डाउट है यहां तक, यहां तक कोई डाउट है क्या, नहीं है, समझ में आया ये भी। अब देखो और देखते हैं, देखो अगर क्वेश्चन थोड़ा सा और टिपिकल आ जाए, है ना, मतलब क्वेश्चन में कुछ ऐसा आ जाए, देखो इंटीग्रेशन के अंदर, इंटीग्रेशन के अंदर dx अपॉन 3 plus 2x minus x स्क्वायर ऐसा आ जाए, तो क्या करोगे, बताओ क्या करोगे, टेल मी। ऐसे क्वेश्चन में पहले माइनस कॉमन ले लो, नहीं लोगे तब भी हो जाता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं, बट मैं एक सिंपल तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूं जिसमें कोई संशय ना हो, कोई विरोधाभास ना हो कि ये क्या कर रहे हैं। पहले मैं x स्क्वायर प्लस b x प्लस c बना रहा हूं, अगर a इसको x स्क्वायर का कोएफिशिएंट है तो उसे बाहर निकाल रहा हूं, ये काम कर रहा हूं मैं, और अभी मेरा माइनस पीछे साइड है तो इसको बाहर निकाल लेता हूं, तो कितना हो जाएगा, देखो x स्क्वायर माइनस 2x माइनस 3। अच्छा अब देखो ये माइनस चल ही रहा है ना, माइनस को यहाँ नीचे रहने दो, बाद में एडजस्ट करेंगे। अब देखो ये हो गया x स्क्वायर माइनस 2x, 2 का आधा 1 और 1 माइनस 3, 1 का स्क्वायर 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, इसलिए नहीं लिखा मैंने। अब देखो तो कितना हो गया dx अपॉन माइनस, ये तीन टर्म मिलके क्या होगा, x माइनस 2 के x माइनस 1, x माइनस 1 का होल स्क्वायर, और ये कितने हो गए माइनस 4, ये हो गया। अभी इसको और सिंपल करना है तुम्हें, है ना, तो इसको और सिंपल करना, मेरा पेन का है, तो कैसे करोगे, देखो इसको आप ऐसे लिख दो d x अपॉन, इसको इधर लिखो तो ये 2 का स्क्वायर माइनस x माइनस 1 का होल स्क्वायर,
ओके, अब इसके अंदर लगा दो फार्मूला। ये देखो इधर लगा रहा हूं तो कितना होता है, 1/2 कितना होगा, 1/2a होता है, 1/2a मतलब 1/2, ठीक है। फिर आएगा log, log x माइनस a मतलब 2 प्लस आता है पहले, 2 प्लस x माइनस 1 और डिवाइडेड बाय 2 माइनस, तो ये कितना हो जाएगा x प्लस 1, ये हो गया, इसका मतलब 1/4, ये हो जाएगा log, यहाँ पे कितना हो गया x प्लस 1 और यहाँ पे कितना हो जाएगा 3 माइनस x, 3 माइनस x, 1/4 x प्लस 1 अपॉन 3 माइनस x, ये आंसर आ गया। ओके, ये देखो इससे माइनस कॉमन लिया ये, फिर मैंने बोला था कि x का जो कोफिशिएंट है उसको हाफ करो, और हाफ करने के बाद ये क्या है, x माइनस 1 का होल स्क्वायर, इस माइनस से वापस मल्टीप्लाई कर दिया, उससे ये ऐसा आ गया, और इसमें मैंने फार्मूला अप्लाई कर दिया। ओके, अब देखो अब अगला क्वेश्चन एक और देख लेते हैं, ठीक है, ये देखते हैं थोड़ा अच्छा सीबीएसई में आया है क्वेश्चन। देखो डी एक्स अपॉन थ्री एक्स स्क्वायर प्लस 13x माइनस 10, ठीक है, ये क्वेश्चन आ गया। अब बताओ इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, देखो इस क्वेश्चन को करने का भी वही तरीका है, इसमें क्या करोगे, 1/3 को बाहर निकाल लो, तो ये कितना हो गया डी एक्स अपॉन, यहां से बाहर निकाला 3 तो ये होगा एक्स स्क्वायर प्लस, ये हो गया 13x/3 और माइनस 10/3। ओके, अब देखो तो अब इस क्वेश्चन को आगे बढ़ाना है, तो ये हो गया 1/3 डी एक्स अपॉन देखो शुरुआत की जो तीन टर्म, मतलब पहले वही काम करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर प्लस ये होगा 13/3x। अब देखो 13/3 मतलब 13/3 मतलब 2 से डिवाइड किया 13/6, इसके स्क्वायर को ऐड कर दो और इसके स्क्वायर को सब्ट्रैक्ट कर दो मतलब माइनस कर दो, तो इसका मतलब कितना हो गया प्लस, ये हो गया 13/6 का स्क्वायर ऐड किया और 13/6 के स्क्वायर को सब्ट्रैक्ट किया मैंने, और बाकी जो बचा था वो लिख दिया 10/3 edx, आराम से कर रहे अपन, बिल्कुल आराम से, शांति से, धीरे धीरे आंसर आएगा। हम दरिया है और हमें अपना हुनर मालूम है, जिधर भी चल पड़ेंगे
उधर रास्ता हो जाएगा। अब देखो उधर आंसर आ जाएगा। ये हो गया 1/3। देखो dx/, ठीक है। अब 1, 2 और 3, ये तीनों का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर बन जाएगा। ये वाला साइन देखो, प्लस ये लिखा 13/6 का स्क्वायर, 13/6 का स्क्वायर। अब ये दोनों बचे हुए तो इन दोनों को क्लियर कर दो, 169 upon 36 और माइनस का 10/3, ठीक है। 36 मैंने एलसीएम लिया तो 169 माइनस कितना हो जाएगा, 3 से काटोगे तो आएगा 1 और 2, इसका मतलब हो गया 120, इसका मतलब 9 और ये 8 और 289 माइनस का 36। ओके, ये माइनस का तो यहाँ पे लिख देंगे 289 किसका स्क्वायर होता है, 289 किसका स्क्वायर होता है बताओ, 17 का होता है। तो 17/6, इसका मतलब 17/6 का स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया। अच्छा अब देखते क्या होता है, इधर करते हैं। देखो यहां पे 1/, अब लगा दो फॉर्मूला, कौन सा वाला फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला, x² - a² तो कितना होता है 1/2a log x - a / x + a। ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दो तो देखो 1/3, उसके भी तो पहले से ही था 1/3, तो पहले से चल रहा था ना, तो उसका कुछ नहीं हुआ। अब फार्मूला चालू हुआ तो 1/2a ये कितना है बताओ, 17/6, फिर कितना आएगा log, log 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 log। ओके थैंक यू, लाइट चली गई भाई, लाइट चली गई, सॉरी। बस उसके बाद ये फॉर्मूला, ये वाला जो है ना, ये इसके बाद ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे ये वाला और आंसर आ जाएगा हमारा। तो ओम शांति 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 ही। थैंक यू बाय।